छींक से बीमारी फैलती है। बिल्कुल, ये बीमारियों के फैलाव का एक तरीका है। मुंह से खारिज होने वाले नामियाती कतरों में बीमारी के जरासीम होते हैं, जो तेजी से एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते हैं और वसी इलाकों में फैल जाते हैं। बीमारियों के सद्देबाब के लिए काम करने वाले अमरीकी इदारों का कहना है कि छींक और खांसी से जरासीम वाले कतरे 2 मीटर तक जा सकते हैं। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की एक तहकीक के मुताबिक ऐसे छोटे कतरे इससे भी दूर तक पहुंच सकते हैं। हम छींके मारने वाले लोगों से बचने के लिए कुछ ज्यादा नहीं कर सकते, मगर जो लोग छींक रहे हैं वो दूसरों के बचाव के लिए इक़दामात उठा सकते हैं। छींकते वक्त अपने मुंह को आस्तीन या टिश्यू में छुपाने से जरासीम के फैलने का खतरा कम हो जाता है। माहिरीन कहते हैं कि बीमार लोगों को काम पर या स्कूल जाने की बजाय घर पर रहना चाहिए ताकि दूसरे लोग मुतासिर ना हों।